दोस्तों आज हम आपको लेकर चलते हैं धनोखर लैया मंडी के पास स्थित 20 साल पुरानी छोटू मोबाइल शॉप पर, जो कि मोबाइल रिपेयरिंग के मामले में काफी फेमस है। जब हमें पता चला कि इनसे सस्ती और इनसे अच्छी मोबाइल रिपेयरिंग कोई नहीं करता, तो सोचा आप लोगों को भी बता देता हूँ। छोटू मोबाइल रिपेयरिंग में आपका स्वागत है। यहाँ पर आपको मोबाइल एसेसरीज की सारे आइटम्स मिल जाएंगे, जैसे ईयरबड, हेडफोन, रिंग लाइट, ट्राइपॉड, मोबाइल कवर्स, टेम्पर्ड, बैटरी, डेटा केबल, वॉच और मोबाइल भी आपको मिल जाएगा। दोस्तों यही नहीं, यहाँ पर डिस्प्ले, फोल्डर स्टॉक भी अवेलेबल है। यहाँ पर आपको ओरिजिनल ब्रांड के वॉच एंड बड्स भी मिल जाएंगे, जैसे रियलमी, नॉइस, बोट, मिनी, बोल्ट। और हाँ, अगर ये वीडियो देख के जाएंगे तो आपके फोन में टेम्पर्ड केवल 10 रुपए में लगाया जाएगा। अच्छी मोबाइल रिपेयरिंग कराने के लिए एक बार सेवा का अवसर जरूर दें। धनोखर तालाब लैया मंडी बाराबंकी में इनकी शॉप है। दिए गए मोबाइल नंबर पर इनसे संपर्क करें।